बहुत दिन से ये जेसीबी का ट्रेंडिंग चालू है, जेसीबी की खुदाई वो सब। सीरियसली गाइस, इंडिया की पब्लिक इतनी बेरोजगार है इंडिया में कि जेसीबी के वीडियोस को 5 से 6 मिलियन व्यूज आ सकते हैं। भगवान, हम लोग को यूट्यूब बंद करना पड़ेगा हम लोग की वजह से। तो जेसीबी का वीडियोस देखते हो फुल कोड। तो भाई जोक्स अपार्ट, वेलकम बैक टू माय चैनल, दिस इज शुभ जमेलिया गाइस। शुभम हाजिर फिर चालू से एक प्यारा सा वीडियो लेकर। बहुत दिन हो वीडियो आने में थोड़ा डिले हो गया था बिकॉज गाइस मैं अभी जॉब पे लगा हूँ। सो मेरा ऑफिस का जो टाइमिंग्स है बहुत ही बोलते ना इतना घटिया टाइमिंग्स है कि मेरे को टाइम ही नहीं मिल पाता है व्लॉग बनाने का आप लोगों के लिए। बट हम हो टाइम को थोड़ा मैनेज करके थोड़ा आपका भाई मचा रहा है, थोड़ा वीडियोस बना रहा है। मेरा ग्रुप है दैट इज कॉल्ड टीम MBR। तो उनके जो हमारे एडमिन है दुशान भाई, उनका अभी शादी था तो हम उनकी शादी में गए थे एंड दैट वेडिंग वॉज अ काइंड ऑफ अ बाइकर्स वेडिंग। सो जो भी मैंने रिकॉर्ड किया था मैं अभी आपको पूरा वीडियो में दिखाने वाला हूँ। सो प्लीज़ ये वीडियो पूरा एंड तक एंजॉय करना और लाइक ज़रूर कर देना यार, और सब्सक्राइब जरूर दबा देना। बाकी वीडियो आप लोग देख लो तो आप समझ जाओगे तो वीडियो कैसा है। ठीक है, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मज़ा आ रहा होगा अपने ब्लॉग में। और भाई पूरा पसीने पसीने सो गए। इधर हम लोग जा रहे हैं अंदर शादी में, एसी में। हाँ एसी। यहाँ पे अपनी मंडली बैठी हुई है इधर। दिस इज अवर मंडली। वो एडमिन अपने नीतीश भाई। ब्रो आपका वीडियो मस्त है क्या पूरे ब्लॉग में, सिनेमैटिक शॉट्स। यहाँ पे अपने नवीन गाड़ी के ओनर इंटरसेप्टर 650 लिए क्रोम। यहाँ पे प्रशांत भाऊ, ABS। यहाँ पे मोनिल भाई निंजा 1000 वाले। सुना अभी ना ये भाई साहब ना मेरे पीछे रेव कर मोदी जैसे रेव किया ना पूरा इसके। ऐसा नहीं बोला था